सिर्फ 1 चम्मच का सेवन करने से पेट के रोग, एसिडिटी, कब्ज, सीने में जलन, दस्त, खांसी, जुकाम, पेट में कीड़े, कान में दर्द, डायबिटीज, दांत, फोड़े, फुंसी और चर्म रोग आपको कभी नहीं होंगे। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज जो हम आपके लिए औषधि लेकर आए हैं वो आपको पेट के रोगों से बचाएगी। एसिडिटी, कब्ज आपकी ठीक कर देगी। अगर आपके सीने में जलन है उसको भी ये ठीक कर देगी। दस्त की प्रॉब्लम है आपकी, वो भी ठीक हो जाएगी। पेट में आपके कीड़े हैं, इससे वो ठीक हो जाएंगे। आपको सर्दी जुकाम है वो ठीक हो जाएगा। कान में दर्द रहता है, डायबिटीज है आपको, दांत, फोड़े, फुंसी की समस्या है यानी चर्म रोग है, वो इससे ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, आज इस औषधि की बात कर रहे हैं वो है दोस्तों अजवाइन यानी कैरम सीड। अजवाइन का प्रयोग हम घर में खाना बनाने में करते हैं या फिर नमकीन चीजें बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है, जैसे कि मटरी वगैरह बनाने में हम इसका प्रयोग करते हैं। और दोस्तों, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है, स्मेल भी बहुत अच्छी लगती है इसकी। अजवाइन एक तरह का मसाला है। इसका पौधा हरे रंग का होता है, पत्तियां पंख के समान और बीज छोटे छोटे अंडाकार आकार के होते हैं। ये जीरा और सौंफ के परिवार से संबंध रखती है। दोस्तों, ये स्वाद में कड़वी और तीखी होती है। दोस्तों, अजवाइन को अनेक नामों से जाना जाता है, जैसे कि तमिल में इसको ओमम बोलते हैं, कन्नड़ में ओम कलुवलु बोलते हैं, तेलुगु में बामू बोलते हैं। अगर बात करें इसके फायदों की, इससे दोस्तों हमें बहुत ही फायदे मिलते हैं। दोस्तों, औषधीय गुणों के कारण इसका प्रयोग औषधि के रूप में किया जाता है। आप जानते हैं दोस्तों इससे आपको क्या क्या फायदे मिलेंगे और बाद में हम आपको इसके सेवन की विधि बताएंगे कि आपने इसका सेवन कैसे करना है। सबसे पहले तो दोस्तों, ये हमारे जो पेट के अंदर गैस बनती है, कब्ज बनती है, यानी इससे 150 तरह की बीमारियां हमारे शरीर में लग जाती हैं, उस जड़ को ही ये खत्म कर देती है अगर आप इसका सेवन करते हैं। गैस और कब्ज की समस्या किसी को भी हो सकती है, ऐसे में अजवाइन इस समस्या के लिए एक असरदार औषधि है। इसमें दोस्तों ऐसे तत्व पाए जाते हैं जिनके कारण हमारे अंदर पेट में जो गैस बन जाती है उसका प्रभाव खत्म हो जाता है और ये दवाई के रूप में काम करता है। इसमें थाइमोल नाम का कंपाउंड भी पाया जाता है जिसका उपयोग गैस्ट्रिक प्रॉब्लम में किया जाता है। इसके अलावा अजवाइन खाने को पचाने में भी मदद करती है, जिससे कि कब्ज की समस्या दूर हो जाती है और मल त्यागने में आसानी बनी रहती है। ये हमें गैस और कब्ज से निजात दिला देती है। अस्थमा में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अस्थमा जैसे कि आपको कोई भी सांस से संबंधी रोग है उसमें आप इसकी भाप ले लें। इसको 1 लीटर पानी में डालकर इसको पूरा पका लें और इस पानी की आप भाप लें। आपकी अस्थमा की प्रॉब्लम इससे धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। और जिन लोगों को सांस लेने की प्रॉब्लम होती है उसमें भी ये बेहद प्रभावी औषधि है। इससे आपकी जो अंदर नाक बंद हुआ है वो ठीक हो जाएगा। सर्दी और खांसी में आपको राहत मिलेगी। आप इसके पानी के गरारे कर सकते हैं या फिर इस पानी का सेवन कर सकते हैं। किसी भी लिहाज से इसका सेवन कर सकते हैं तो आपको निजात मिल जाएगी। अगर आपको डायरिया की प्रॉब्लम है वो भी इससे ठीक कर सकते हैं। गठिया है रोग, आपको जोड़ों में दर्द है, कहीं पर भी है बॉडी पेन, वो आप इससे ठीक कर सकते हैं। इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं जो हमारे जोड़ों से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है उसको ठीक कर देती है। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है वो भी इससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, क्योंकि इसमें एलडीएल कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड और टोटल लिपिड को कम करने की शक्ति होती है, जिससे जो हमारा कोलेस्ट्रॉल है वो ठीक रहेगा, कंट्रोल में रहेगा। बैड कोलेस्ट्रॉल इससे खत्म हो जाएगा। वजन कम करने में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। भुनी हुई अजवाइन खाने के बहुत सारे फायदे मिलते हैं। आप इसको भून कर भी खा सकते हैं जिससे वजन कम हो जाता है। इसका काढ़ा बनाकर पी सकते हैं आप। किडनी स्टोन के लिए भी ये काफी प्रभावी औषधि है। इसमें ड्यूरेटिक प्रॉपर्टी पाई जाती है। किडनी स्टोन निकालने में ये हमारी मदद कर सकती है। पाचन के लिए बहुत ही अच्छी औषधि है। पाचन के लिए आपने क्या करना है, खाना खाने के बाद 1 चम्मच फांकी ले ले इसकी, पानी के साथ, गर्म पानी के साथ ले सकते हैं, तो इससे आपके जो पाचन है वो बेहतर बन जाएगा। आपको गैस की समस्या नहीं होगी, कब्ज की समस्या नहीं होगी। रक्तचाप के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, यानी जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है वो इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसको कंट्रोल में रख सकते हैं इसका प्रयोग करके। इसमें थाइमोल की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो रक्तचाप को कम करने में हमारी सहायता करता है।
त्वचा के लिए भी हमारे बहुत ही फायदेमंद है। अजवाइन के फायदे त्वचा के लिए काफी होते हैं। अजवाइन में थाइमोल पाया जाता है जो त्वचा संक्रमण से छुटकारा दिलाने में हमारी बहुत ही सहायता करता है। इसमें एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जिसके कारण ये हमारी त्वचा को फंगस से बचा कर रखती है, बैक्टीरिया से बचा कर रखती है, सूजन की जो हमारे अंदर सूजन आ जाती है उसको ठीक कर देती है। बालों के लिए बहुत फायदेमंद है। बालों को पर्याप्त पोषण न मिलने पर बालों की समस्या हो जाती है। ऐसे में बालों को पर्याप्त पोषण देने के लिए अजवाइन से बने तेल का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ये तेल बालों में लगा सकते हैं आप। इससे बालों के झड़ने की समस्या ठीक हो जाती है, टूटने की समस्या ठीक हो जाती है। इसका आप सेवन कर सकते हैं। आपको अंदर से भी शक्ति मिलेगी और बाहर से भी शक्ति मिलेगी। इससे आपका शरीर मजबूत होगा और अगर आप इसके तेल की मालिश करते हैं सिर में तो इससे बाल भी मजबूत बन जाते हैं। दोस्तों अब बताते हैं आपको कि आपने अजवाइन का प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों अजवाइन भूख बढ़ाने का काम करती है। इसके लिए 1 चम्मच अजवाइन को गुनगुने पानी के साथ खा लें। इससे अच्छी भूख लगेगी। अगर आपकी भूख कम हो गई है, भूख नहीं लगती, तो इस तरह से इसका सेवन कर सकते हैं। अगर किसी को गैस या पेट फूलने की समस्या है तो अजवाइन को तवे पर भूनकर उसमें नींबू और नमक मिला सकते हैं और उसे चाट सकते हैं। आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। पाचन तंत्र को आप दुरुस्त करना चाहते हैं तो आपने अजवाइन को पानी में भिगो लेना है, यानी 1 चम्मच पानी में डालें और उसका सेवन करें, या फिर 1 चम्मच पहले ही निगल जाए और उसके बाद पानी ले सकते हैं। आप गुनगुना पानी लें तब ज्यादा फायदा मिलेगा। अगर किसी को फ्लू है, गले में खराश की समस्या है तो 1/4 अजवाइन, 1 चुटकी नमक और 1 लौंग को मुंह में रखकर चूसें, काफी राहत मिलेगी। इसके अलावा भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। खाना बनाते समय दाल या सब्जी में अजवाइन का प्रयोग करें। तड़का लगाएं अजवाइन का, इससे सब्जी भी टेस्टी बनेगी और आपके अंदर जो उसको पचाने की शक्ति है वो भी ठीक हो जाएगी। खाना भी अच्छे से पच जाएगा, जिससे आपको गैस की प्रॉब्लम नहीं होगी, कब्ज नहीं होगी, आपको अनेक बीमारियां आपकी ठीक हो जाएंगी इससे। और दोस्तों इसका एक और तरीका है लेने का कि आपने इसको भिगोना है। 10-15 मिनट के लिए आप इसे भिगो कर रख दें 1 गिलास में 1 चम्मच, और उसके बाद आपने इसको उबाल लेना है, यानी इसका काढ़ा सा बना लेना है। जैसे आपने इसी पानी को या थोड़ा सा और पानी मिला सकते हैं इसमें, जैसे 1 गिलास में हमने अजवाइन डाली, इसको भिगो कर रखा 10-15 मिनट के लिए, और वही पानी आपने उबालने के लिए रख देना है गैस पर, और उसमें आधा गिलास और भी आप डाल सकते हैं और इसको तब तक पकाएं जब तक कि ये वापस से 1 गिलास न रह जाए। जब ये 1 गिलास रह जाएगा तब आपने इसको हल्का गर्म पीना है। इससे आपकी जो मोटापा है वो आपका ठीक हो जाएगा, आपके पेट के रोग ठीक हो जाएंगे, एसिडिटी ठीक हो जाएगी, सीने में जलन रहती है वो इससे ठीक हो जाएगी। अगर आपको खांसी जुकाम है वो इससे ठीक होगा। पेट के कीड़े खत्म हो जाएंगे आपके अंदर। कान में दर्द रहता है, कान का दर्द इससे ठीक हो जाएगा। डायबिटीज रोग में मदद करेगी। दांत, खाज, खुजली, फुंसी वगैरह चर्म रोग है आपको, वो कभी नहीं होंगे। तो इससे अनेक फायदे मिलेंगे दोस्तों अगर आप इसका इन तरीकों से सेवन करते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू दोस्तों।